अस्सलामुअलैकुम। प्यामे शफा में आपको खुश आमदीद। मैं हकीम अबू बकर सदीक। वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैर वाफियत से होंगे। आज हम जिस बीमारी के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है स्नीजिंग। इसकी वजूहात, इलामात, गज़ा, परहेज और इलाज। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल प्यामे शफा को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अगरचे मामूली तौर पर कभी कभी छींके आना सेहत की इलामत समझी जाती है, मगर जब ये शिकायत हद से ज़्यादा हो जाती है तो इंसान को बजाय फ़ायदा के तरह तरह के आलाम मसाहिब में गिरफ्तार कर देती है। बात करेंगे वजूहात की। किसी तेज़ किस्म के रतूबत की वजह से नाक की अंदरूनी झिल्ली में खराश पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से बेइख्तियार छींकें आनी शुरू हो जाती है। बाज़ दफ़ा धूप में चलने या गर्दो गबार या किसी तेज़ तमाकू या मर्च वगैरह नाक में जाने से बार बार छींकें आती हैं। बात करेंगे इलामात की। नंबर 1, तेज़ धूप में चलने की वजह से हो तो आंखों की सुर्खी, नाक की जलन और नाक के नथनों में सुर्खी होगी, प्यास ज़्यादा होगी। नंबर 2, नज़ला की वजह से हो तो नाक से जर्दी माइल रतूबत गर्म गर्म निकलेगी। बात करेंगे गज़ा की। बकरे का शोरबा, चपाती, कद्दू, पालक, खुरफा, शलगम, टिंडा वगैरह इस्तेमाल करें। चलते हैं परहेज की तरफ। गर्दो गुबार और धूप में चलने फिरने से और तेज़ मसाला वाली गर्म चीज़ों से मसलन मरच, तम्बाकू से बचें। नज़ला हो तो सर्द पानी से गुस्ल न करें। तली सकील चीज़ों से परहेज करें। बात करेंगे इलाज की। रोगन कद्दू के चंद कतरे नाक में टपकाएं। धूप में चलने फिरने की वजह से हो तो आबे सर्द से गुस्ल करें। नंबर 2, गर्म नज़ला की वजह से हो तो बही दाना 3 माशा, अनाब 5 दाना, सपस्तान 9 दाना पानी में जोश देकर उन छान कर शरबत बनफशा 2 तोला शामिल करके मगज, कद्दू, शीरी 3 माशा इजाफा करके पिलाना बेहद मुफीद है। नंबर 2 पर काली मिर्च और चीनी बराबर वजन सफ़ू बनाकर 1-1 माशा सुबह शाम हमरा पानी बाद गज़ा दें। इंशाल्लाह बेहद मुफीद है। ये हर तरह के छींकों के लिए काम करता है। हमारे दवाखाना में भी छींकों का शाफी इलाज किया जाता है, ज़रूर विजिट करें। मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है। और हाँ, वीडियो देखकर कमेंट ज़रूर किया करें। ये एक कदर करने का अंदाज है, एक तरह की एप्रिसिएशन होती है। ज़रूर किया करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखें।